हेलो फ्रेंड, चित्रा किचन रेसिपी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं आयुर्वेदिक काढ़ा। आप देख सकते हो मैंने बहुत ही सिंपल चीज़ें ली हुई हैं। 2 तेजपत्ते लिए हुए हैं मैंने यहाँ पे, और दालचीनी का टुकड़ा लिया हुआ है। 2 काली मिरी ली हुई है और 2 से 3 लौंग लिया हुआ है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिया हुआ है। यहाँ आप हल्दी की गांठ भी ले सकते हो, पर मैंने हल्दी पाउडर इसीलिए लिया है क्योंकि वो हर किसी के घर में अवेलेबल नहीं होता। 2 बड़ी दालचीनी ली हुई है और छोटा सा टुकड़ा गुड़ का लिया हुआ है। जैसे कि हम सबको पता है कोविड-19 पूरी दुनिया में फैल चुका है, तो इससे ये काढ़ा पीने से हमें इम्यूनिटी अच्छी स्ट्रांग होगी। ये 2 से 3 व्यक्तियों के लिए है। आप इसमें 3 से 4 तुलसी के पत्ते भी ऐड कर सकते हो अगर आप ऐड करना चाहते हो तो। और अगर आपको यह ज़्यादा बनाना है तो आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हो। देखिए दोस्तों, मैंने गैस पे बर्तन रखा है। इसमें मैंने 2 गिलास पानी डाला है। 2 गिलास का 1 गिलास जितना पानी हो जाना चाहिए उतना हमें इस पानी को जलाना है। सबसे पहले मैं लौंग ऐड कर देती हूँ, काली मिरी, दालचीनी, बड़ी इलायची, तेज पत्ता, हल्दी। गुड़ हम लास्ट में डालेंगे। देखिए दोस्तों, पानी कम हो चुका है। अब हम इसमें गुड़ ऐड कर देंगे और 5 मिनट तक पका लेंगे। आयुर्वेदिक काढ़ा रेडी है दोस्तों। ये बहुत गर्म होता है। इसे आपको जितना हमारे घर में चाय का कप होता है ना, उतना ही आप इसे क्वांटिटी में पिए। और मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगी, ये आपको दिन में 1 ही बार पीना है। इससे हमारी इम्यूनिटी बनी रहेगी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट करें, लाइक करें और कमेंट्स बॉक्स में मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी हो। थैंक यू।